شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. محترم حاضرین, جیسا کہ ہم سب اس بات سے واقف ہیں کہ ہمارے درمیان فضیلت الشیخ عبد الوارث مدنی حفظہ اللہ موجود ہیں اور ہم کئی دنوں سے مختلف مجالس میں آپ سے استفادہ کر رہے ہیں, تو ذمہ داران IRGC نے بھی یہ طے کیا ہے کہ تمام لوگوں کے لیے کوئی ایسی مجلس منعقد ہو جس میں سب لوگ آپ سے مستفید ہوں, اور اس مجلس کے لیے جو موضوع کا انتخاب کیا گیا ہے وہ موضوع بہت ہی اہم موضوع ہے کہ شبہات کے وقت صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا کیا منہج تھا علماء اکرام سے سوال کرنے کا. یعنی دین کے سلسلے میں اگر ہمارے پاس شبہات ہوں, ڈاؤٹس ہوں, ہم ان شبہات کو لے کر علماء اکرام کے پاس حاضر ہوں اور ان کے بارے میں ہم کس انداز سے سوالات کریں, اس بارے میں شیخ محترم ہمارے سامنے آج خطاب پیش کریں گے. مجھے کہا گیا ہے کہ شیخ کے بارے میں مختصراً کچھ تعارف پیش کروں. چونکہ علماء اکرام کے بارے میں ہم تمام کو واقف رہنا یہ بہت ہی ضروری ہے. جب تک لوگ علماء اکرام سے جڑے رہیں گے وہ راہ راست پر موجود ہوں گے, راہ راست پر برقرار رہیں گے. جس قدر لوگ علماء اکرام سے دوری اختیار کریں گے دین سے بھی دور رہیں گے. آئیے میں آپ کے سامنے شیخ کے سلسلے میں کچھ تعارف پیش کروں. شیخ کا نام اسم گرامی عبد الوارث ہے. آپ مونات بھنجن جو کہ UP کا ایک بہت ہی مشہور علمی علاقہ مانا جاتا ہے اس کے اندر آپ کی پیدائش ہوئی. 1977 میں آپ کی پیدائش ہوئی. پھر اس کے بعد اسی علاقے سے آپ کا جو تعلیمی سلسلہ ہے وہ شروع ہوا, جامعہ مفتاح العلوم, جامعہ دار العلوم, جامعہ عالیہ عربیہ. اسی طرح سے اور بھی بہت سارے جو مدارس ہیں اس علاقے میں آپ نے اس سے تعلیمی سلسلہ آغاز کیا. اسی طرح سے جامعہ سلفیہ جو کہ مشہور ایک ادارہ ہے. اس کے بعد الحمدللہ آپ پھر ہندوستان سے باہر گئے دینی تعلیم حاصل کرنے کے لیے. جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ میں الحمدللہ آپ نے تعلیم حاصل کی. پھر اسی طرح سے جامعہ الملک سعود ریاض میں جو واقع ہیں اس کے اندر بھی آپ نے تعلیم حاصل کی. میں آپ کے سامنے شیخ محترم کے کچھ اساتذہ کا نام رکھوں. سب سے پہلے الحمدللہ میرے پاس جو کتاب ہے شیخ کے تعارف کے سلسلے میں, الحمدللہ میں نے معلوم کیا کہ وہ کتاب آپ کے فرزند نے ترتیب دی ہے, تو اس میں سب سے پہلے یہ دیکھ رہا ہوں کہ اساتذہ کی لسٹ میں سب سے پہلے اپنے والدین کا نام ہے. آپ کے والد محترم حکیم ضیاء الرحمن العظمی الاثری ہیں. پھر آپ کی والدہ محترمہ عائشہ خاتون بنت حافظ عبد القیوم ہیں. مطلب یہ ہے کہ الحمدللہ آپ کی پیدائش ایک علمی گھرانے میں ہوئی الحمدللہ. اسی طرح حضرات ناظر قرآن مکمل آپ نے کیا حافظ محمد اسماعیل رحمہ اللہ, انتقال کر چکے, اللہ مغفرت فرمائے. اسی طرح کچھ اساتذہ, جیسے میں نے کہا آپ کے سامنے کچھ اساتذہ کا نام رکھوں گا. شیخ مفتی عبد العزیز العظمی العمری, الشیخ محمد احمد الاثری, شیخ اسعد بن محمد الانصاری العظمی المدنی, شیخ ابو سفیان محمد یوسف المدنی. اسی طرح سے بہت سارے اساتذہ اکرام ہیں آپ کے. اور بہت سارے
दीनी मजालिस से भी आपने इस्तेफादा किया, चाहे वो हिंदुस्तान में हो या हिंदुस्तान के बाहर हो। इसी तरह मेरे सामने लिस्ट में मौजूद एक नाम है बहुत ही मशहूर, शेख अब्दुल मुहसिन अल अब्बाद। इसी तरह हजरात अब मैं आपके सामने बस आपकी खिदमत के सिलसिले में आपने क्या खिदमत अंजाम दी है और अब तक क्या खिदमत अंजाम दिए जा रहे हैं उसके बारे में गुफ्तगू करूं। मस्जिद अहल हदीस बुंको कॉलोनी मऊ, इसके अंदर आप खिताबत किया करते थे। इसी तरह अलफुरक़ान गाइडेंस सेंटर और तसरीफ़ व तारीफ़ और दावत व तबलीग के काम में भी मसरूफ़ रहे। मरकज़ इमाम बुखारी, मस्जिद तौहीद, मस्जिद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी शिरूर के अंदर जो मौजूद हैं, और इसी तरह से जामिया अथरिया दारुल हदीस, जामिया इस्लामिया दरियाबाद, जामिया दारुल सुन्नह और मदरसतुल इल्म अल आलमिया, जामिया दारुल सुन्नह, मरकज़ुत तालीम अल फर्दी, फ़िलहाल जिसमें आप मसरूफ़ हैं, मरकज़ुत तालीम अल फर्दी शिरूर के अंदर ये मरकज़ मौजूद है। यानी जैसा कि मैंने मालूम किया कुछ भाइयों से कि उसके अंदर आप इस तरह से मसरूफ़ रहते हैं, तलबा आते हैं आपके पास, स्टूडेंट्स आते हैं और वो पर्सनल तौर पर किताब लेते हैं शेख की रहनुमाई में और उस किताब को पूरी तरह से आपके पास पढ़ते हैं, फिर वहाँ से रुखसत होते हैं एक हफ़्ते के लिए, तीन दिन के लिए, एक महीने के लिए। गोया कि ये ज़माने कदीम में जो तरीक़ा था, लोग मुहद्दिसीन इकराम उलमा के पास जाया करते थे और उनके पास जाकर कुछ दिन ठहरते थे, उनके पास जो अहादीस हैं वो हासिल करते थे, फिर दूसरी जगह जाया करते थे। तो ये सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह आपने इख्तियार किया है। इसी तरह हजरात आपकी खिदमत के बारे में जब गुफ्तगू हो रही है तो कुछ किताबों का भी हम जिक्र करें आपके सामने। आपने कुछ किताबें भी लिखी हैं फिक्ही मसाइल में, इसी तरह से मनहज के सिलसिले में, गर्दन का मसा एक तहकीकी जायज़ा, क्या 20 रकात तरावी सुन्नत है, और मुख्तलिफ किताबें हैं जो उर्दू ज़बान में भी हैं और इसी तरह से अरबी ज़बान में भी। बस मैं इन्हीं बातों पर इक्तफा करता हूँ आपके तारुफ के सिलसिले में। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए, आमीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपसे खिदमत और लेता रहे, आमीन। अब मैं शेख से मुअद्दबना इल्तिमास करता हूँ कि आप अपना खिताब पेश करें। जज़ाकुमुल्लाह खैरान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد आज की मजलिस का या इस मजलिस का मौजू है शुबहात के वक्त उलमाए किराम से रुजू करने के बारे में सहाबे किराम का मनहज। क्योंकि हम मनहज सहाबा और मनहज सलफ वाले हैं, सिर्फ कुरान सुन्नत की इतबा नहीं बल्कि मनहज सहाबा और मनहज सलफ पर कुरान सुन्नत की इतबा करने वाले हैं, इसलिए सहाबे किराम का और सलफ का मनहज जानना चाहिए। और अगर ये मनहज दलाइल से हो और अमली मनहज या अमली दलीलों से हो तो ज़्यादा बेहतर है। इस मौजू की ज़रूरत हमारे इस माहौल में काफ़ी बढ़ चुकी है, जबकि लोगों ने दीन की आज़मत और इल्मे दीन की आज़मत भुला दी है। दुनिया के मसाइल में तो वो बड़े से बड़े को ढूंढते हैं, मगर दीन का मामला ऐसा है कि शरई मसला किसी भी औरे गैरे नथु खैरे से पूछ लेते हैं, परवाह नहीं करते कि वो उस इल्म के बारे में पूछ रहे हैं जो अल्लाह ने जिब्रील के वास्ते से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया है। एक मशहूर किस्सा है, एक आदमी अपनी बीवी को तलाक देता था
फिर अपने पड़ोसी से जिक्र करता तो उसका पड़ोसी उसको नसीहत करता और कहता रुजू कर लो, तो रुजू कर लेता। जब तलाक देता तब उसका पड़ोसी उसको समझाता और रुजू करने का मशवरा देता, वो रुजू कर लेता। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार, सात बार, आठ बार, यही तरीका। बाद में किसी ने शेख के पास भेजा या किस तरीके से एक शेख के पास पहुंचा तो पता चला कि ये तो दर्जन के हिसाब से तलाक दे चुका है और अपने पड़ोसी से पूछ करके रुजू कर लेता है। शेख ने कहा कि दुनिया के मामले में तो स्पेशल को ढूंढते हैं, एक दांत में दर्द हो तो ढूंढेंगे कौन है, हर किसी डॉक्टर के पास नहीं चले जाएंगे। दांत का अच्छा डॉक्टर कौन है, अगर अपने शहर में नहीं है तो दूसरे शहर में जाएंगे, पैसे नहीं भी हैं तो पैसे का इंतजाम करेंगे, किसी भी हाल में सही डॉक्टर के पास पहुंचने की कोशिश करेंगे और जरा भी शुभा हो जाए तो डॉक्टर बदल देंगे। लेकिन दीन का मामला यह है कि पड़ोसी से पूछ के काम चला लेते, नहीं जानते कि क्या कर रहे हैं। क्यों ऐसी तफरीक है? दुनिया के मसले में बड़ी छानबीन और तहकीक और दीन के मसले में इतनी गफलत और इतनी लापरवाही, इतनी सुस्ती। हमने इल्मे दीन को क्या समझ रखा है? हमें सख्त जरूरत है कि हम सहाबे किराम का मनहज जाने की क्या करते थे वो, क्या वो भी ऐसे ही किसी से भी पूछ लेते? जो भी मिल गया पड़ोस में बाजू में मिल गया उससे पूछ के काम चला लेते? हम मनहज सलफ पर चलने वाले हैं तो हमें मनहज को जानना भी चाहिए। असल मौजू पर आने से पहले मैं याद दहानी के तौर पर जिक्र करूंगा कि अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत वाजिब है और अल्लाह सुब्हानहू ताला ने इसको कुरान में कई बार जिक्र किया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ए ईमान वालों अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो, इसका हुक्म दिया है। अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो, इताअत उसी वक्त होगी जब अल्लाह उसके रसूल के अहकाम व फरामीन तक हम पहुंचेंगे और उनके मुताबिक अमल करेंगे। किसी के बोल देने से कि ये सुन्नत है और किसी के कह देने से कि ये दीन है और उसका अल्लाह रसूल से सबूत नहीं तो वो दीन नहीं बनता। अल्लाह उसके रसूल की इताअत नहीं होती। जब ही अल्लाह उसके रसूल की इताअत होगी जब वाकई वो अल्लाह उसके रसूल की तरफ से हो। लिहाजा अल्लाह उसके रसूल के तात फर्ज है तो इस फरीजे को अदा करने के लिए हमें मालूम करना जरूरी होगा कि फला चीज अल्लाह की तरफ से, फला चीज रसूल अल्लाह की तरफ से है, ताकि हम फरीजे को सही से अदा कर सकें। कोई हमसे बोल दे के सलात जोहर फर्ज है, हम कितनी भी रकात पढ़ लें, किसी भी तरीके से कोई बता दे हम अदा कर लेंगे तो क्या फरीजा अदा हो जाएगा? नहीं होगा। सहाबी ने भी कई बार सलात अदा की थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर बार कहा इर्जे फसल फैन कलम तो सल्ले, वापस लौटो सलात पढ़ो क्योंकि तुमने सलात नहीं पढ़ी। नहीं होती। उन्होंने भी किसी को देख करके किया था मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के मुताबिक नहीं थी, कुछ फर्क था जिसकी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार कहा, दो बार कहा, तीन बार कहा, आखिर में उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह वल्लज़ी बाथका बिलहक मा हुसैन गैर फालिमनी, अल्लाह के रसूल मैं इससे अच्छा नहीं कर सकता, मुझे सिखाइए। तो अल्लाह उसके रसूल की इताअत वाजिब है, फर्ज है। इस इताअत, इस फरीजे को अदा करने के लिए हम अल्लाह उसके रसूल से जो चीज आई है वहां तक पहुंचे और उस पर उसका इल्म हासिल करते हुए उस पर अमल करें। इसके लिए जो अल्लाह उसके रसूल की बातों का इल्म रखेगा उसी से मालूम होगा। अगर हमारे पास इल्म इतना है कि हम कुरान में अल्लाह का फरमान ढूंढ लें, हम सुन्नते रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल ढूंढ लें, सुन्नत ढूंढ लें, तो हम कर सकते हैं। हमारे पास इल्म नहीं है तो जिसके पास कुरान सुन्नत का इल्म होगा
उसी से हमको मालूम होगा। जिसको कुरान सुन्नत का पता नहीं है, जिसने कुरान सुन्नत नहीं सीखे, जिसको कुरान सुन्नत नहीं आता, उससे पूछेंगे तो अल्लाह उसके रसूल की इताअत के नाम पर वो जहन्नम में ढकेल देगा। दूसरी चीज ये कि इसकी ताकीद के तौर पर भी अल्लाह ने सूरह आराफ शुरू में कहा, इत्तबिउ मा उन्ज़िल इलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया क़लीलम मा तज़क्करून। इत्तबिउ मा उन्ज़िल इलैकुम, तुम लोग उसकी इत्तबा करो जो तुम्हारी तरफ तुम्हारे रब की जानिब से उतारी गई है, जो आसमान से जो अल्लाह की वही की शक्ल में आई है उसी की इत्तबा करनी है। फला और फला की बात वही नहीं बनती और उसकी इत्तबा हमारे ऊपर नहीं है, बल्कि वही को छोड़ करके दूसरी चीज की इत्तबा करने से वही की इत्तबा भी छूटेगी और जलात में भी पड़ जाएंगे। क्या चीज अल्लाह की वही है, क्या चीज अल्लाह का दीन है वो जाने, इसी में अल्लाह उसके रसूल की इताअत है, इसी में अल्लाह की वही की इत्तबा है, इसी में सलामती, इसी में दीन पर अमल है। इसके बाद शुबहात के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस बात की तालीम दी है कि जब तक शुबहात के बारे में सही और पक्का इल्म हासिल ना हो तो शुबहात में एहतियात का रास्ता अपनाए ताकि दीन भी महफूज रहे, इज्जत भी महफूज रहे। जिसके पास तहकीकी इल्म आ गया वो उसके मुताबिक चलेगा, लेकिन जिसके यहां शुबहा पैदा हुआ, जिसके यहां शुबहे वाली चीज आई, जब तक इल्म नहीं है उसको एहतियात का रास्ता पकड़ना है। सही बुखारी और सही मुस्लिम में नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, कहते मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है, इन्नल हलाल बय्यिन व इन्नल हराम बय्यिन व बैनहुमा मुश्तबहात ला यअलमुहुन्न कसीरुन मिनन नास فمن اتقى الشبهات استبرا لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كرى يرى حول الهما يوشك ان يرتع فيه الا وان لكل ملك حمى الا وان حمى الله محارمه الا وان في الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب। कहा बेशक हलाल वाजे है और बेशक हराम वाजे है, कुरान सुन्नत में वाजे है, और दोनों के दरमियान शुभ वाली चीजें हैं जिनको बहुत से लोग नहीं जानते हैं। वाज़े हलाल वाज़े हराम के दरमियान शुभ वाली चीजें हैं, इसको खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान कर रहे हैं। दोनों के दरमियान शुभ वाली चीजें हैं जिनको बहुत से लोग नहीं जानते हैं, बहुत से लोग नहीं जानते हैं, यानी उनका इल्म है मगर कुछ लोगों को, थोड़ी तादाद उनका सही इल्म रखती है, अक्सर लोग नहीं जानते हैं। जो लोग उन शुभ वाली चीजों में सही इल्म नहीं रखते हैं, जो नहीं जानते हैं, उनके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, फमनित तकशुबात इस्तबर लदीन वर्दी। लिहाजा जो शख्स शुभों से बचेगा वो अपने दीन के लिए और अपनी इज्जत के लिए बरात, पाकी, सलामती, हिफाजत तलब करेगा, अपने दीन की भी हिफाजत कर लेगा और अपनी इज्जत भी बचा लेगा। यह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है, शुबहे में दीन की हिफाजत और इज्जत की हिफाजत। इसका मतलब यह कि अगर शुबहे में नहीं बचेंगे, शुबहे में एहतियात का रास्ता नहीं अपनाएंगे तो कोई बात नहीं है कि दीन भी बर्बाद हो जाए, इज्जत भी बर्बाद हो जाए। ये दोनों की हिफाजत के लिए शुबहे में एहतियात का रास्ता अपनाना पड़ेगा। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल भी दी, और जो शख्स शुभों में वाके होगा, शुभों से नहीं बचेगा, शुभ में दीन इज्जत की हिफाजत नहीं करेगा, शुभों में पड़ेगा, वकाफिल हराम, वो हराम में वाके होगा, हराम में वाके होगा। अगर कभी शुभ में बच भी गया तो शुभों से खेलने वाले कभी ना कभी हराम में गिरेंगे, क्योंकि हर शुभ वाली चीज जरूरी नहीं कि हलाल हो, हर शुभ वाली चीज में जरूरी नहीं कि आदमी जो करे वही हक हो, कभी तो बच जाएगा लेकिन कभी हराम में वाके होकर के रहेगा। जो शुभ में पड़ेगा वो हराम में वाके होगा। जैसे चरवाहा जानवर चराने वाला ममनू चरागाह के इर्द गिर्द चराता है,
जो इलाका ममनू चरागाह है, किसी हाकिम का है, किसी अमीर का है, उधर नो एंट्री है, उधर करीब में जाके चराता है। युवशको अय्यर ताफी, करीब है कि उसमें चराए। कभी उसके जानवर तो नहीं जाएंगे, लेकिन कभी कूद जाएंगे उसमें, कभी उसके अंदर कूद जाएंगे, कूदेंगे तो ममनू में पड़ गए। अभी इसको भी जाना पड़ेगा अपने जानवरों को निकालने के लिए, और जानवर से ज्यादा ये फंसेगा, क्योंकि यही जानवर करीब में ले गया, अपने जानवरों को उसने करीब किया और उसमें कूद गए। खबरदार, और बेशक हर बादशाह की एक ममनू चरागाह होती है, खबरदार, और बेशक अल्लाह की ममनू चरागाह उसकी हराम चीजें हैं, खबरदार, और बेशक जिसमें गोश्त का एक टुकड़ा है, जब वो सही होगा तो सारा जिस्म सही होगा, और जब वो फासिद होगा तो सारा जिस्म फासिद होगा, खबरदार, और वो दिल है। ममनू चरागाह, अल्लाह की ममनू चरागाह हराम चीजें, उनसे बचने का रास्ता यही है कि शुभ गोया के वो चीजें हैं जो ममनू चरागाह के करीब में है, वहां जाने पर खतरा है कि हराम में वाके हो जाए। जैसे जानवर वाला, जानवरों का चरवाहा करीब में जाने पर बच गया तो बच गया, कोई बैद नहीं है कि वो अंदर चला जाए। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तंबीह की कि खराबी दिल से शुरू होती है, जिस्म में गोश्त का एक टुकड़ा है, जब ये सही तो सब सही है, और जब ये फासिद है तो सारे जिस्म फासिद। ये टुकड़ा दिल का टुकड़ा है, यहां से गड़बड़ी फसाद पैदा होता है। अगर यहां नियत नहीं है वहां जाने की तो हाथ पांव नहीं जाएंगे, लेकिन यहां अगर नियत पैदा हो गई कि उधर जाओ, शुभ वाली चीज को कर लेंगे, देखेंगे, तो हाथ पांव भी फंस जाएंगे। इस हदीस का मतलब यह है कि हला वाज़े हलाल और वाज़े हराम के दरमियान शुभ वाली चीजें हैं, उनके बारे में होशियार रहो, शुभ वाली चीजों से बचो, तुम्हारा दीन, तुम्हारी इज्जत महफूज रहेगी। अगर शुभ में वाके हुए तो कभी ना कभी हराम में वाके हो सकते हो। ऐसा नहीं होगा कि हर शुभ वाली चीज में पढ़ते गए और कभी भी हराम में वाके नहीं हुए, हो गए, अल्लाह उसके रसूल की खबर झूठी नहीं होती। तो शुभ वाली चीज में शरई मनहज ही अपने आप को बचाओ, एहतियात का रास्ता क्या है, साहबा इस पर अमल करते थे, इसकी मिसाल भी आएगी इंशाल्लाह। सही बुखारी में अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, उससे पहले जामे तिर्मिजी में हसन बिन अली रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस है, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, दामा यरीबुक वला मा ला यरीबुक फइन सिदक तुमअनीन वइन अलकذب रीबा, यदि इस मुसलमत में भी है, तुम उस चीज को छोड़ दो जो तुमको शुभ में डालती है, शक में डालती है, उस चीज की तरफ, उस चीज को लो जो तुमको शुभ में नहीं डालती। ये नबी संत का फरमान है, उस पर अमल करना दीन है। उस चीज को छोड़ दो, उस चीज से बचो जो तुमको शुभ में डालती है, उस चीज को लो जो तुमको शुभ में नहीं डालती, क्योंकि सच्चाई इत्मीनान है और झूठ तोहमत है। शुभ से पाक चीज पर अमल करोगे, ये सच्चाई वाली चीज है, दिल को इत्मीनान रहेगा। और अगर शुभ वाली चीज में पड़े तो कोई वईद नहीं है कि कभी तोहमत में फंस जाओ, कभी झूठ में फंस जाओ, कभी गलत चीज में फंस जाओ, और करने के बाद अगर नहीं भी मालूम हुआ तो दिल मुतमईन नहीं है, ऐसा किया पता नहीं क्या होगा, हलाल हुआ कि हराम हुआ, करना था कि नहीं करना था, दिल का इत्मीनान खत्म। और अगर मालूम हो गया कि वो चीज वाकई हराम है तो अब बस यही है कि अल्लाह से तौबा कर लो, क्योंकि गुनाह तो कर चुके। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है। सही बुखारी में अनस से रवायत है, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्र बितमरा फि तरीक قال لولا اني اخاف ان تكون من الصدقه لاكلتها। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते में एक दाना खजूर पर गुजरे, रास्ते में एक खजूर का एक दाना गिरा हुआ था, वहां से गुजरे तो फरमाया, अगर ये डर ना होता कि ये सदके की खजूर होगी तो मैं उसे खाता।
अगर ये डर ना होता कि ये सदके की होगी तो मैं उसे खाता, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर सदका ज़कात हराम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान वालों पर सदका ज़कात हराम, गरचे गरीबों भूखे हों, उम्मत का काम है कि उनका पेट भरे, सदका ज़कात नहीं खाएंगे, लोगों की जिम्मेदारी है कि उनकी भूख मिटाएं बगैर सदका और ज़कात के। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदका जकात की खजूर नहीं खा सकते, शुभा होता है यह खजूर गिरी है, हो सकता है कि सदके की भी हो, सदके की भी खजूर होती है, इस शुभे की बना पर छोड़ देते, नहीं खाते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अमल में और इस फरमान में उम्मत के लिए तालीम है कि जो चीज तुम्हारे नजदीक मुश्तबा हो, शुभे वाली हो, असल में सदका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हराम, गैर सदका हलाल है। और ये मामूली चीज, एक दाना खजूर का गिर जाए तो कोई ढूंढता नहीं कि कहां गिरा, कोई भी उठा के खा सकता है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर सदका की चीजें हराम, तो इस शुभे की बिना पर कि सदके की होगी उससे इज्तनाब करते। इसमें तालीम है कि शुभे वाली चीज से बच करके रहो, ये चीज हराम की हो सकती है तो इसमें इससे इज्तनाब करो, उसके पीछे नहीं लगो, वरना एक दाना खजूर में क्या रखा है। लेकिन एक दाना खजूर हराम में वाकई कर सकता है, एक रुपए की चोरी भी चोरी है, एक लाख की भी चोरी चोरी है, एक रुपया चुराने वाला भी चोर कहलाएगा और एक लाख चुराने वाला भी चोर कहलाएगा, कोई छोटा है कोई बड़ा है, लेकिन चोरी में फंस जाएंगे। तो हराम, एक दाना हराम का हो तो उसका खाने वाला भी हराम में वाकई हो गया। अब इसके बाद हम सहाबा के मनहज के बारे में सहाबा का अमल देखेंगे। सहाबा जब शुभा होता तो क्या करते, सही बुखारी में अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, उन्होंने कहा कुन्ना फी मसीरिन लना फनज़लना फजाअत जारिया फकालत इन सैयद अल हय्य सलीम وإن نفرنا غيب فهل منكم راق فقام معها رجل ما كنا نعبده برقية فرقاه فبرا فأمر له بثلاثين شاة وسقانا لبنا فلما رجع قلنا له أكنت تحسن رقية أو كنت ترقي قال لا ما رقيت إلا بأم الكتاب قلنا لا تحدثوا شيئا حتى نسأل النبي صلى الله عليه وسلم حتى نأتي النبي صلى الله عليه وسلم ونسأل النبي صلى الله عليه وسلم فلما قدمنا المدينة ذكرناه للنبي صلى الله عليه وسلم فقال وما كان يدري انها رقية اقسموا واضربوا لي بسام। ابو سعید خدری اپنا قصہ اپنا اپنے ساتھیوں کا قصہ نقل کرتے ہیں کہ ہم لوگ اپنے ایک سفر میں تھے, چنانچہ ہم رکے ٹھہرے تو ایک لونڈی آئی, اس نے کہا کہ قبیلے کا سردار ڈسا ہوا ہے, یعنی کسی زہریلے جانور نے اس کو ڈس لیا ہے, और बेशक हमारा कबीला गायब है, कबीले के मर्द हजरात नहीं है, तो क्या आप लोगों में से कोई रुकिया करने वाला है, कुछ पढ़ के दम करने वाला है। उस लौंडी के साथ एक आदमी यानी एक सहाबी उठे गए, जाकर के उसको रुकिया किया तो वो ठीक हो गया, अल्लाह ने उसको सहाबी के रुकिया करने से शफा दे दी। चुनांचे उसने उनके लिए 30 बकरियों का हुक्म दिया, 30 बकरियां दी और हम लोगों को दूध पिलाया। साहबी ने कहा कि हम गुमान नहीं करते थे कि रुखिया करने वाले हैं, बहरहाल उसको रुखिया किए, वो ठीक हो गया, उसने 30 बकरियों का हुक्म दिया, 30 बकरियां दी। एक बकरी ये या एक बकरा की कीमत आजकल कम से कम 10,000, 30 बकरियां बहुत बड़ा माल, और दूध पिलाया। जब वापस आए वो रुकिया करने वाले तो हमने पूछा अकुंत तोहसेनो, रुकिया क्या अच्छा रुकिया करते थे, या ये कहा कि क्या आप रुकिया करते थे, आपको रुकिए का पता है कि रुकिया किया है। उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, मैंने नहीं रुकिया किया, मगर सूरह फातिहा से ये जाके पढ़ करके आया हूं।
ये जवाब दिया तो उन्होंने कहा ला तुहजिसू शैया, कोई नई चीज नहीं करो, नया काम नहीं करो, यानी बकरियों के बारे में अब कोई कदम नहीं उठाओ, इनको रुखिया मालूम नहीं, और ये सूरह फातिहा पढ़ करके आए हैं, अल्लाह ने शफा दे दिया, उन्होंने 30 बकरियां दे दी, दूध तो पिला दिया, मुसाफिर हैं, खिदमत कर दिया, मगर मुसाफिरों को कोई बकरियां नहीं देता है। अभी ये 30 बकरियां मिली हैं, क्या करना है? शुभा हो गया, हलाल की हराम, ला तुहदिसू शैया, कोई नया काम नहीं करो, ये शुभा हुआ। कहा कोई नया काम नहीं करो, यहां तक कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे और पूछे, शुभे की वजह से था। चुनांचे लोग मदीना आए, मदीना आए तो हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिक्र किया, पता नहीं मदीने से कितनी दूर थे, मदीने के बाहर से एक बकरी को हांक के लाना हो तो हालत बिगड़ जाएगी, आदमी कहेगा इधर ही बेच दो या किसी को दे दो। 30 बकरियां ना जाने कितनी मसाफत से हांक करके मदीना लाए, सारी तकलीफें झेली शुभे की वजह से कि हलाल या हराम, उसको लिए नहीं, उसको बेचे नहीं, उसको खाए नहीं, उसको लिए लेकिन उसको उसमें कोई नया कदम नहीं उठाए। आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, जिक्र किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उसको क्या पता कि ये रुकिया है, ताज्जुब से ये रुकिया है, उसने किया है, कहां से सीखा उसने ये रुकिया है, तकसीम करो और मेरा भी एक हिस्सा लगाओ, तकसीम करो और मेरा भी एक हिस्सा लगाओ, यानी ये हलाल है, रुकिया करने वाले को ये बकरियां मिली हैं, हलाल है उसके लिए भी और हमारे लिए भी, और उनके इत्मीनान के लिए कहा कि मेरा भी हिस्सा लगाओ, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खा लिए तो उम्मत तो मुतमईन हो जाएगी कि हाँ सबके लिए हलाल है, जिसने रुकिया किया उसके लिए भी और उसकी इजाजत हो तो दूसरे के लिए भी। शुभे की वजह से कितनी बड़ी मशक्कत साहबे किराम उठाए लेकिन कदम आगे नहीं बढ़ाए, 30 बकरियों को हांक करके मदीना लेके चले आए, इसको बर्दाश्त कर लिया मगर एक बकरी भी नहीं खाए, ये साहब किराम का मनहज है। शुभे के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू करना, और आपस में भी फतवा नहीं दिए, ऐसा नहीं कि इल्म वाले नहीं थे, लेकिन जब शुभा आ जाए तो बड़ा आलिम चाहिए या सबसे बड़ा आलिम चाहिए, कोई बोल सकता था कि इसकी हुर्मत नहीं है, हुर्मत के लिए दलील चाहिए, नहीं एक दूसरे को मुफ्ती नहीं बनाए, एक दूसरे से नहीं पूछे, किसी ने कह दिया कुछ नया काम नहीं करो तो खलास, सारी मशक्कत झेल लिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुजू करके हक मालूम किए, ये मनहज साहब इसको याद रखें। और शुभे इस वाक्य से मालूम होता है कि शुभे के वक्त मशक्कत भी झेलनी पड़ सकती है, मालूम नहीं है तो झेलो, लेकिन ये मशक्कत हराम से बचने के लिए झेलना है, जहन्नम के रास्ते से बचने के लिए झेलना है, इसमें तकवा है, इसमें दीन की सलामती इज्जत की हिफाजत है। दूसरा किस्सा सही बुखारी में उकबा बिन हारिस की रवायत से उनका किस्सा आया है, अन उकबा बिन हारिस अन्नहु तज़व्वजा इब्नतन ले अबी एहाब इब्न अजीज فاتت امراه فقالت قد ارضعت عقبه والتي تزوج فقال لا عقبه ما اعلم انك ارضعتني ولا اخبرتني فارسل الى ال ابي اهاب يسالهم فقالوا ما علمنا ارضع صاحبتنا فركب الى النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينه فساله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف وقد قيل ففارقها ونكح زوجا غيره او كما قال عقبہ بن حارس مکی صحابہ میں سے ہیں اہل مکہ میں سے ہیں انہوں نے ابو احاب ابن عزیز کی بیٹی سے شادی کی تو ان کے پاس ایک عورت آئی ایک خاتون آئی کہا میں نے عقبہ کو اور اس عورت کو جس سے اس نے شادی کی ہے اس کو دودھ پلایا ہے
उकबा को भी दूध पिलाया, उसकी बीवी को भी दूध पिलाया है, यानी दोनों रजाई भाई बहन हैं, एक औरत का दूध पीने वाले। उकबा ने कहा मुझे नहीं मालूम कि तुमने मुझे दूध पिलाया है और तुमने मुझे बताया भी नहीं यानी इससे पहले। फिर उन्होंने अपनी ससुराल वालों आले अबू एहाब के पास भेजा उनसे पूछने के लिए। उन्होंने कहा मा अलिम नारदा साहेबतन, हमें इल्म नहीं है कि उसने हमारी वाली को दूध पिलाया है। उकबा को भी पता नहीं और ससुराल वालों को भी पता नहीं, मगर खातून आके बोल के गई। चुनांचे वो मदीना में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ सवार हुए, यानी मक्का से मदीना सफर करके पहुंचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। जाकर के पूछा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमले में जवाब दिया, कई फवकद कील, कैसे जबकि कहा गया है, कैसे यानी कैसे उसको रख सकते हो जबकि कह दिया गया, औरत ने कह दिया। चुनांच उकबा ने उसको छोड़ दिया, अबू वहाब की बेटी को जो उनकी बीवी थी छोड़ दिया और उसने दूसरे मर्द से शादी कर ली। उकबा बिन हारिस मक्की सहाबी, उनकी बीवी के बारे में खातून आके बोल देती है तुमको तुम्हारी बीवी को दोनों को दूध पिलाया है, सगे भाई बहन में रिश्ता हराम है, मियां बीवी नहीं बन सकते। ऐसे ही रजाई भाई बहन, किसी अजनबी औरत ने दूध पिला दिया, जिस लड़के को और जिस लड़की को दूध पिला दिया वो उसकी रजाई औलाद बन गए, वो रजाई मां बन गई और उसका दूध पीने वाले रजाई भाई बहन बन गए, रिश्ता हराम नहीं रख सकते। लाइली में जो हुआ वो उसमें माजूर है। शुभा पैदा हुआ ना उकबा को मालूम, ना उनके घर वालों को मालूम, ना ससुराल वालों को मालूम, लेकिन शुभा है, क्या करें अब। मगर इस बिना पर उन्होंने नहीं छोड़ दिया कि पता नहीं कौन औरत थी क्या है, चलो रखो। और उन्होंने ये भी नहीं किया कि मक्का में जो इमाम हरम है, जो खतीब हरम है, जो मुफ्ती हरम है, जो काजी हरम है, उन्हीं से पूछ लें। ऐसा नहीं था कि मक्का फतह हुआ तो वहां इमाम खतीब नहीं थे और हरम में जो है नमाज नहीं होती थी, कोई खुतबा नहीं देता था या कोई मसला बताने वाला नहीं था। मक्के में है, नबी सल्लम ने इंतजाम किया, मौजिन इमाम खतीब मुफ्ती सब है वहां, लेकिन नहीं, बड़ा मसला है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चलो। मक्का से मदीना उस जमाने में चाहे पैदल चाहे जानवर की सवारी पर बैठ के 450 किलोमीटर की मसाफत झेल करके कई दिन में पहुंचे और जाकर के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा। उनके यहां दीन की अजमत थी, हराम हलाल कुछ माने रखते थे, यही मक्के से नहीं काम चला लिए, वहां जाकर के पूछे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जवाब दिया, कैसे जबकि कहा गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जवाब दिया वो उनको समझ में आ गया और उन्होंने आके बीवी को छोड़ दिया। इस जवाब के बारे में उलमा के दो मौकिफ हैं। एक मौकिफ ये है कि दूध पिलाने के बारे में दूध पिलाने वाली अकेली औरत की गवाही काफी है, इसलिए नबी साहब ने जवाब दिया, उसकी गवाही से हुरमत हो गई। दूसरा ये कि शुभे की शुभा बरकरार रहा, हो सकता है कि उसकी बात सही थी, गवाही नहीं मिली, रखते तो अपनी बहन को ही रखते, अपनी रजाई बहन को ही बीवी बना के रखते, कभी सुकून नहीं मिलता। और कभी अगर साबित हो जाता बाद में दूसरे दलाल से गवाहों से तो अफसोस के अलावा कोई रास्ता नहीं होता। तो या तो एक औरत की गवाही को काफी समझ करके जवाब दिया, या शुभा शुभे का कोई इलाज नहीं था उसकी वजह से जवाब दिया। दोनों सूरतों में उकबा बिन हारिस यही जाना कि छोड़ना है, उसको छोड़ दिए। ये शुभे के वक्त सहाबे किराम के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू का मनहज है, जिनके पास सबसे ज्यादा इल्म है।
जिनका फतवा शरीयत है उनकी तरफ रुजू किया। आज हमारे नजदीक कोई शुभा कितने कितना आसान बना हुआ है, मोबाइल है तब भी सब्जी वाले से मसला पूछ लो। तीसरा किस्सा सही बुखारी में आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की रिवायत है, उन्होंने कहा कुछ लोगों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, इन्न होना अक्वामन हदीसुन अहदुहुम बिशिर्क या तूना बिलहमान ला नदरी यज़कुरून इस्मल्लाह अलैहा अमला कालूद कुरुन तुम इस्मल्लाह वकुलू। कहा कि यहां कुछ लोग हैं, साहबा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि यहां पर कुछ लोग हैं जो शिर्क के साथ नए जमाने वाले हैं, यानी नौ मुस्लिम हैं, अभी जल्दी शिर्क से निकले हैं, नौ मुस्लिम हैं, वो हमारे पास गोश्त लाते हैं, हमें नहीं मालूम कि उस पर उस जबीए पर अल्लाह का नाम लिया है या नहीं लिया है। नौ मुस्लिम है, उनको ज्यादा मसाइल का इल्म नहीं होता, अल्लाह का नाम लिया या नहीं लिया है शुबा हो गया। ऐसे लोगों का जबिया जिनके बारे में शुबा है कि पता नहीं अल्लाह का नाम लिए या नहीं लिए या भूल गए, उनका जबिया हम खाएं या ना खाएं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, तुम लोग अल्लाह का नाम लो, बिस्मिल्लाह का और खाओ। नौ मुस्लिम के जबिये के बारे में बता दिया, गरजे शुबा हो लेकिन तुम अल्लाह का नाम लेकर खा लो। शुभ की बिना पर उन्होंने ऐसा भी नहीं किया कि नहीं पूछे, ऐसा भी नहीं किया कि छोड़ दें, शुभ को उन्होंने शुभा जाना और उसमें इल्म हासिल करने की जरूरत जानी, इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुजू किया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हक बता दिया। ये मनहज सहाबा है, शुभ में कैसे भी चलते रहो, चाहे छोड़ ही दो चाहे बगैर इल्म के पकड़े रहो, नहीं, इल्म की भी फजीलत मिलेगी और सही अमल की फजीलत और तौफीक मिलेगी। अगला किस्सा है सही बुखारी वगैरह में नाफे की रिवायत है, अन्नहु समिअ इब्न काब इब्न मालिक अन अबीहि अन्नहु कानत लहुम गनम तरअ बिसला فأبصرت جارية لنا بشاة من غنمنا موتا فكسرت حجرا فذبحتها به فقال لهم لا تأكلوا حتى أسأل النبي صلى الله عليه وسلم أو أرسل إليه النبي صلى الله عليه وسلم من يسأله وأنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم أو أرسل إليه فأمرهم بأكلها فأمروا بأكلها قال عبيد الله يعجبني أنها أما وأنها ذبحت। अबैदुल्ला रिवायत करते नाफे से, नाफे कहते हैं कि उन्होंने काब बिन मालिक रज़िल्लाहु के बेटे से सुना, वो अपने वालिद काब बिन मालिक से नकल करते हैं कि उन लोगों की कुछ बकरियां थी जो सला में चरा करती थी, ऊंट पहाड़ की तरफ सला में वहां चरा करती थी, हमारी एक लौंडी ने हमारी बकरियों में से एक बकरी में मौत देखी, यानी उसको मरते हुए देखा, चुनांचे उसने एक पत्थर तोड़ा और उस पत्थर से उस बकरी को ज़बह कर दिया, पत्थर तोड़ करके पत्थर की नोक से ज़बह कर दिया उसके मरने से पहले। काब बिन मालिक ने अपने घर वालों से कहा, ला ताकुलू, नहीं खाओ, यहां तक कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लूं या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास किसी को भेजूं जो उनसे पूछे। फिर उन्होंने या तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा या किसी को भेज करके मालूम कराया, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके खाने का हुक्म दिया। वदुल्ला ने कहा, यह हदीस मुझे खुश करती है कि वो लौंडी थी और उसने ज़बह किया। इस वाकये में लौंडी जो औरत है, लौंडी है और वो औरत है और उसने मरती हुई बकरी को मरने से पहले पत्थर से ज़बह किया, छुरी से नहीं। अभी औरत का ज़बीहा है तो हलाल है या नहीं, क्योंकि औरतें आमतौर से ज़बह नहीं करती,
और पत्थर से ज़बह किया गया है तो हलाल हो या नहीं, शुभा पैदा हो गया, शुभा पैदा हो गया, रोक दिया घर वालों को, इल्म हासिल करेंगे पूछेंगे फिर खाना, नहीं खाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लिया या मालूम करा लिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने की इजाजत दी, यानी हलाल ज़बह आए। गरचे औरत ने ज़बह किया, गरचे पत्थर से ज़बह किया, उज़र की सूरत में था, वो छुरी रख करके पत्थर से नहीं ज़बह किया, उज़र की सूरत में था, हलाल ज़बह आए। शुभे में उन्होंने ये भी नहीं कहा कि बकरी को फेंक दिया, और ये भी नहीं किया कि बगैर पूछे खा लिया, दोनों भी नहीं किया, जो सही मनहज था उस पर अमल किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म हासिल किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फतवा पूछा, मिल गया इत्मीनान के साथ खाने वाले खाए, जाय भी नहीं किया और सुबह के साथ खाया भी नहीं। इल्म हासिल करने के बाद, हक जानने के बाद खाने वालों ने खाया, ये मनहज सहाबा है। सुबह में पूछ लिया, काब बिन मालिक बड़े सहाबा में से हैं, मदीने में सहाबा की कमी नहीं, ये भी नहीं किया कि चलो किसी से भी पूछ लें, अबू बकर सिद्दीक से पूछ लें, उमर से पूछ लें, उस्मान से पूछ लें, बड़े बड़े सहाबा हैं, अबू हुरैरा मस्जिद में रहते उनसे पूछ लें, बहुत हदीसें याद करते हैं, नहीं पूछा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा। शुभा आ गया, शुभे का मामला बड़ा है, जितना मुमकिन हो सके बड़े इल्म वाले से पूछो, सबको मुफ्ती नहीं बना दो, ये मैंने जो सहाबा है। अगला किस्सा से बुखारी में आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की रिवायत से आया, उन्होंने कहा इख्तसमा साद इब्न अबी वक्कास व अब्द इब्न जमा फी गुलाम فقال سعد هذا يا رسول الله ابن اخي عتبه بن ابي وقاص احد الي انه ابنه انظر الى شبهه وقال عبد بن زما هذا اخي يا رسول الله ولد على فراش ابي من وليدته فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم الى شبهه فراى شبها بينا بعتبه فقال هو لك يا عبد بن زما الولد للفراش وللعاهر الحجر واهتجبي منه يا سوداء قالت فلم ير سوداء قط عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ سعد بن ابی وقاص اور عبد بن زما نے ایک لڑکے کے بارے میں جھگڑا کیا سعد نے کہا اللہ کے رسول یہ میرا بھتیجا ہے मेरे भाई उतबा बिन अबी वक्कास ने मुझसे अहद लिया कि ये उसका बेटा है, उसकी उतबा से मुशाबहत देखिए। अब्द बिन जमान ने कहा अल्लाह के रसूल ये मेरा भाई है, मेरे वालिद के बिस्तर पर उनकी लौंडी से पैदा हुआ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे की मुशाबहत उतबा से देखी, बच्चा उतबा के मुशाबे है, फिर कहा ए अब्द बिन जमा ये तुम्हारा है, यानी तुम्हारा भाई है, और जानी के लिए पत्थर है, जानी के लिए पत्थर है, एक तफसीर की पत्थर है और सही तफसीर यह है कि कुछ नहीं है, जैसे हमारे उर्दू जबान में कहते हैं फलां के लिए खाक, यानी कुछ नहीं, जीरो। जानी के लिए पत्थर है, अल वलदु लिल फराश व लिल आहिर अल हजर, औलाद बिस्तर की है और जानी के लिए पत्थर है। फिर कहा अय सौदा बिन्त जमा इससे पर्दा करो, आयशा ने कहा, फिर वो सौदा को कभी नहीं देख सका। एक बड़ा किस्सा है, एक लड़का एक बच्चा जिसके बारे में दो लोगों ने दावा किया, साद बिन वक्कास ने दावा किया कि उनका भतीजा उतबा का बेटा है, ये चेहरा मिलता जुलता है, लेकिन दूसरी तरफ से
उम्मुल मोमिनीन सौदा बिन्त ज़मआ रज़ियल्लाहु अन्हा के भाई अब्द बिन ज़मआ ने दावा किया कि मेरा भाई है, यानी बाप शरीक भाई है। उनकी दलील ये है कि ये मेरे बाप के बिस्तर पर पैदा हुआ उनकी लौंडी से, हमारे बाप की लौंडी की औलाद, तो मेरा भाई है, बाप शरीक भाई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि वाकई बच्चा उतबा के मुशाबे है, उतबा को जानते थे, लेकिन फलां के घर का है, तो अब्द बिन ज़मआ के हक में कहा कि ये तुम्हारा है, यानी तुम ले जाओ, तुम्हारा भाई है। और कहा कि जानी के लिए और कायदा बयान किया कि औलाद बिस्तर की है, जहां पैदा हुई है उसकी रहेगी, कोई भी आके दावा कर दे उसको औलाद नहीं मिलेगी। अगर वो जानी है तो उसके लिए रजम है, अगर वो शादीशुदा है नहीं तो सौकोड़े हैं। जानी को औलाद नहीं, जानी को बच्चा नहीं मिलेगा, जानी को अल्लाह की सजा मिलेगी। लेकिन अभी अब्द बिन ज़मआ के लिए हक में फैसला किया, उनका भाई हुआ तो सौदा बिन्त ज़मआ का भी भाई हुआ, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुभे की बिना पर कहा ऐ सौदा इससे पर्दा करो, अपने इस भाई से पर्दा करो, भाई से पर्दा। चुनांच उम्मुल्मिन आया सौदा बिन्त ज़मआ रज़ियल्लाहु अन्हा ने इस पर अमल किया और वो बच्चा कभी उनको नहीं देख पाया। जैसे अजनबी से पर्दा, वैसे इस बच्चे से पर्दा, गरचे ज़मआ का बेटा, सौदा बिन्त ज़मआ, ज़मआ की बेटी और ये ज़मआ का बेटा, उनकी लौंडी से शुभा। शुभे की बिना पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसूल कायदे की बिना पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्द बिन ज़मआ के हक में फैसला किया, लेकिन शुभे की बिना पर जो मुशाबहत थी और दावा था उसकी बिना पर उम्मुल मोमिनीन सौदा बिन्त ज़मआ जो उमर वाली थी उनको कहा, उनको हुक्म दिया कि इससे पर्दा करो, और उन्होंने ऐसा पर्दा किया कि बच्चा नहीं देख सका। अपनी बहन को, अपनी बड़ी बहन को सौदा बिन्त ज़मआ बूढ़ी बहन को नहीं देख सका, और इसमें दलील है कि चेहरे का पर्दा है, वरना वो देख ही लेते। जो खुले चेहरे वाले पर्दे को मानते हैं उनके यहां तो देख ही लेंगे, मगर बच्चा नहीं देख सका, हालांकि लड़का था अभी नाबालिग। कुछ शुभे ऐसे होते हैं जिनमें एहतियात, नहीं देखा तो क्या अल्लाह की यहां पकड़ होगी। शुभा है जो उज्र है, शुभे से बचे, दीन की हिफाजत, इज्जत की हिफाजत। एक और किस्सा है, सही बुखारी में भी और सही मुस्लिम में भी है, मुख्तसर रिवायत जिक्र करता हूँ। अली रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, अन्ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाथ जैशन वामर अलीम रजुला फाउक़द नारा وقال ادخلوها فاراد الناس ان يدخلوها وقال اخرون انا قد فررنا منها। अली कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लश्कर भेजा और उनके ऊपर एक आदमी को अमीर यानी कमांडर मुकर्रर कर दिया। वो लोग गए अमीर उल जैश, कमांडर को किसी बात पर गुस्सा आ गया, लकड़ियां इकट्ठा कराया, जलवाया और कहा कि इसमें कूद जाओ, तुम लोग आग में दाखिल हो जाओ यानी जल के मर जाओ। कुछ लोगों ने इरादा किया कि उसमें दाखिल हो जाए, अमीर का हुक्म है। तफसीली रिवायत के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुखसत करते वक्त कहा था इस मौआती हो, अपने अमीर की बात सुनना और मानना। इस नसीहत पर अमल करते हुए कुछ लोगों ने इरादा किया आग में अमीर की बात माने और आग में जल के मर जाए, वो जज्बा था उनका अमीर की इताअत करनी है। दूसरे लोगों ने कहा कि हम तो आग से भागे हुए हैं, जहन्नम की आग से बचने के लिए हम इस्लाम लाए हैं, अब इस आग में क्यों कूदें। बहरहाल अल्लाह ने बचा लिया, कोई नहीं कूदा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आकर के जिक्र किया, एक बड़ा हादसा था, अल्लाह ने बाल बाल बचा लिया।
नबी सल्लम से जिक्र किया तो नबी सल्लम ने قال للذين ارادوا ان يدخلوا لو دخلتموها لم تزالوا فيها الى يوم القيامه, जो लोग आग में कूदने का इरादा किए थे उनसे कहा कि अगर उसमें दाखिल होते तो क्यामत के दिन तक उसमें पड़े रहते, खुदकुशी करके मरते, आग में जल के जला के अपने आप को मारते, तो उसी में क्यामत के दिन तक जलते रहते। वकाल आखरीन कौलन हसना, दूसरे लोगों से जो इनकार किए थे आग में कूदने से उनकी तारीफ की, अच्छी बात कही और कहा ला तातफी मासियत इन्नमा तातफिल मारूफ, अल्लाह की मासियत में कोई इताअत नहीं है। अमीर की बात सुनना और मानना है लेकिन यह भी जान लो कि अल्लाह की मासियत में, अल्लाह की हराम करदे चीज में कोई इताअत नहीं है। इताअत मारूफ में, भले काम में है, सही काम में, जायज काम में है। यहां इतना बड़ा मसला इस वाक्य में पैदा हुआ कि आग जला करके हुक्म दे दिए जल के मर जाओ, अभी एक तरफ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म था सुनना और मानना और दूसरी तरफ आग में जल के मरना हराम, लेकिन यह कायदा उनको नहीं मालूम था कि अल्लाह की नाफरमानी में कोई इताअत। शुबहे का शिकार हुए, कोई कूदना चाहता है, कोई इंकार कर रहा है, इख्तलाफ हुआ, कोई वाज़े चीज नहीं हुई, उसमें ताखिर हुआ, आग बुझ गई, फिर अल्लाह ने बचा लिया। मगर इस मसले का जिक्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया, आपस में नहीं हल कर लिए, अभी पहले ही से साबत दो ग्रुप हो गए इस मसले में, दो जमात नहीं बने लेकिन मसले में मुख्तलिफ हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी सही रहनुमाई फरमाई, शुबह के वक्त बच के रहना, अगर शुबह के वक्त कदम बढ़ाएंगे तो बहुत बड़ा खतरा भी हो सकता है, जहन्नम रसीद भी हो सकते हैं। इस वाकये में अगर आग में कूदने वाले वाकई कूद जाते तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान कर दिया अगर उसमें दाखिल होते तो क्यामत के दिन तक उसमें रहते, कितनी खतरनाक बात होती। मैदान जिहाद में गए हैं अल्लाह की राह में, कहां शहादत और कहां अमीर की एक गलती पर, कम इल्मी के बिना पर हमेशा की आग में फंस जाते। इसमें बहुत बड़ी तंबीह है कि शुबह के वक्त संभल करके रहो और सही इल्म हासिल कर लो, शुबह से अगर बचने वाले नहीं रहेंगे तो कभी बड़ी गुमराही का शिकार हो सकते हैं, बड़े गुनाह में फंस सकते हैं और अजाब में फंस सकते हैं। लेकिन छोड़ना भी नहीं, पूछना उसके बारे में, सीखना और किसी से भी नहीं काम चला लेना, जिसके पास सही इल्म है, वसी इल्म है, कुशादा इल्म है, जाओ और अगर इल्म वालों की कमी हो तो कई इल्मा से पूछो, सफर भी करो, उकबा बिन हारिस मक्का से मदीना आके पूछे 450 किलोमीटर दूर, वो पहले भी छोड़ सकते थे लेकिन इल्म हासिल करने के बाद छोड़े। सुबह के वक्त सुबह में होशियार रहना, यह सहाबा का मनहज है और नबी सासम की तरफ रुजू करते थे, जिसमें दलील है कि सुबह के वक्त बड़े से बड़े आलिम की तरफ रुजू करो, उलमा की तरफ रुजू करो, कोई भी फतवा देने वाला मिल जाए तो उससे नहीं पूछ लो। मुत्ता इमाम मालिक में और सुनन नबी दाऊद में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस है और शायद ये बुलुगुल मराम की पहली हदीस है, का जा रजुलुन इला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकाल या रसूलुल्लाह इन्ना नरकबुल बहर व नहमलु मअना अलकलील मिन अलमा फइन तवद्दअना बि आतिशना अफनतवद्दअ मिन माइल बहर फकाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुवत्तहुरु मा वलहिल्लु मैततु। ये मुत्ता इमाम मालिक में भी है, सुनन नबी दाऊद में है, सही सनद है। मुत्ता इमाम मालिक के हवाले जिक्र किया क्योंकि उनकी सनद आली है। एक आदमी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा अल्लाह के रसूल बेशक हम समंदर की सवारी करते हैं, समंदर का सफर करते हैं और हम अपने साथ थोड़ा पानी ले जाते हैं यानी मीठा पानी, अगर हम उससे वजू करेंगे तो हम प्यासे रह जाएंगे, खारा पानी नहीं पी सकते, तो क्या हम समंदर के पानी से वजू कर सकते हैं या हम समंदर के पानी से वजू करें? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
मुअल्लिम हकीम का जवाब दिया, का हुआ तहूर माऊ, उसका पानी समंदर का पानी पाक पाक करने वाला है, उसका मुर्दार मरा हुआ जानवर हलाल है। सिर्फ ये जवाब नहीं दिया कि समुंदर के पानी से वजू कर लो, वरना उतनी ही गुंजाइश समझते, आम कायदा बयान कर दिया, वजू भी करो, गुस्ल भी करो, बर्तन भी धुलो, कपड़े भी धुलो, सब चीज में जैसे मीठा पानी इस्तेमाल करते हो, उसका पानी पाक पाक करने वाला है, बड़ा जवाब दिया। और यह भी बता दिया कि उसका मुर्दार भी हलाल है, अगर जरूरत पड़े तो मरी हुई मछली खा लेना, मरा हुआ केकड़ा खा लेना, मछली के साथ खास नहीं किया। यहां इस वाक्य में गौर कीजिए, कहां मदीना और कहां समंदर, वहां समंदर में रहने वाले एक तो सलात के पाबंद हैं, उसके लिए वजू का मसला पूछ, दूसरे वहां रहने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ रहे हैं, उनके नजदीक सुबह हुआ समंदर के पानी से वजू करें कि ना करें, और उससे पहले कितनी तकलीफ उठाए होंगे या इख्तलाफ हुआ होगा, उसके लिए इस मसले को हल करने के लिए वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं। और अबू बकर से नहीं पूछा, उमर से पूछ के काम नहीं चलाया, अबू हुरैरा से काम नहीं चलाया, खादिम रसूल अनस बिन मालिक से नहीं पूछ लिया। सबसे बड़े आलिम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुजू करके पूछा, पानी का मसला, वजू का मसला, वजू का मसला हो चाहे कोई और बड़ा मसला, मीरास का मसला, उनके नजदीक शरीय मसला है तो बहुत बड़ा मसला है, जिसके लिए अल्लाह की वहय की जरूरत है, जिसके लिए सुन्नत रसूल की जरूरत है, जिसके लिए कुरान की किताबुल्लाह की जरूरत है। उन्होंने उसको अहमियत दी, शुबहा दूर करने के लिए उन्होंने रुजू किया, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से जो जवाब मिला, वाकई वो बहुत बड़ा जवाब था, जिसमें सारी उम्मत के लिए तालीम है। किसी से पूछ लेते तो कह देता कि कर लो, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जवाब दिया वो शरई कायदा है, और उनको उनकी दूसरी जरूरत के लिए भी काफी था कि बार बार समंदर से नहीं आना पड़े कि जाके अब आइंदा मरी हुई मछली के बारे में पूछे या दूसरे जानवर के बारे में पूछे, पहले बता दिया। ये मनहज सहाबा है, सुबह में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू करना, जो सबसे ज्यादा इल्म रखने वाले, सबसे सही जवाब देने वाले। दूसरे सहाबा मौजूद है मगर उनसे नहीं, वो भी इल्म रखते हैं मगर उनसे नहीं। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ सकते हैं तो क्यों उनसे पूछे, जब गुजर गए तो फिर हैं दूसरे। ये मनहज सहाबा है। सही बुखारी में आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की रवायत से किस्सा आया है, उन्होंने कहा सअल उनासुन यसअल नासुन अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिल कुहान फ़क़ाल इन्नहुम लैसु बिशय قالوا يا رسول الله فإنهم يحدثون بالشيء يكون حقا قال تلك الكلمة من الحق يخطفها الجن فيقرقرها في أذن وليه كقرقرة الدجاجة فيخلطون في أكثر من مئة كذبة کہا کچھ لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کاہنوں کے بارے میں پوچھا غیب کی خبریں بتانے والوں سے پوچھا کاہن یہ صرف یہ کفار کے ساتھ خاص نہیں ہے इस उम्मत मुस्लिमा में भी काहिनों की कमी नहीं है, लेकिन नाम दूसरा है, आमिल नाम है, चाहे राकी नाम है, चाहे बाबा कहलाते हैं। आमिलों के भेष में, राकियों के भेष में, बाबाओं के भेष में काहिनों की बड़ी कसरत है, बड़े बड़े दावे, लेकिन भिखारियों से भी बदतर होते हैं, लुटेरे होते हैं, ईमान भी लूटते हैं और दुनिया का माल भी लूट लेते हैं। न दिन सलामत रहता है, न दुनिया सलामत रहती है। कुछ लोगों ने काहिनों के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन्नहुम लैसु बिशय, वो लोग कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, वो जीरो। गैब की खबरें बताने वालों को लोग कितना ऊंचा बड़ा बनाते हैं। जो भी खैर गैब की खबरें बताता है,
बताने का दावा करता है वो जान ले और उसके बारे में लोग जान ले कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा है। इन्नहुम लैसु बिशय, बेशक वो लोग कोई चीज नहीं है, यानी 0, 00 आम आदमी उनसे बेहतर है, चाहे शेखुल इस्लाम कहलाएं, चाहे शेखुल हदीस कहलाएं, चाहे शेखुल कुरान व सुन्ना कहलाएं, चाहे वलीउल्लाह कहलाएं, कोई चीज नहीं है, कुछ नहीं है उनके पास, जाने क्या हाजत है, 0, 0 से क्या ताल्लुक। जिसके पास कुछ हो उसके पास जाना चाहिए, जिसके पास कुरान सुन्नत की सही तालीम उसके पास जाना चाहिए, जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 0 बोले उसके पास जाते हैं, ये जहालत की इंतहा है, दीन से जहालत की इंतहा है, कुछ नहीं है। ये जवाब साहबा के लिए बड़ा ताज्जुब वाला था, कहा अल्लाह के रसूल वो लोग कोई चीज बोलते हैं जो हक होती है, ये बड़ा शुभा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोल रहे हैं कुछ नहीं है और लोग देखते हैं कि गैब की खबर बताने वाले की फलां बात सही निकल गई, इसी बात की वजह से कितने लोग गुमराह हैं, गैब जानने वाला मानते हैं। जो अल्लाह के अलावा किसी को आलमुल गैब माने वो अल्लाह की सिफत इल्म गैब में अल्लाह के साथ शरीक करने वाला है, मुशरिक है वो। अल्लाह के अलावा कोई गैब नहीं जानता। कहा वो ऐसी बात बोलता है जो हक होती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुभे का जवाब दिया, कहा कि वो हक कलमा जिन उचक लेता है। दूसरी रिवायत में उसकी तफसील, आसमान में जाता है साहबा मलाइका से करीब होता है, मलाइका की कुछ बातें सुन लेता है, कोई बात सुन लेता है, किसी तरीके से उसकी बात जमीन पर पहुंच जाती है, दूसरे जिन को बताता है, वो मर गया दूसरे को बता दिया, तीसरे को बता दिया, आखिर कोई बच निकलता है, वो आकर के काहिन को बताता है, उसके कान में करकराता है जैसे मुर्गी करकराती है। जो लोग आमिलों बाबाओं और काहिनों के करीब रहे होंगे वो इस चीज को जान सकते हैं, क्योंकि मैंने एक जगह हदीस बयान की तो कोई साहब हमारे एक साथी देखे हुए थे तो कहा कि ये इस तरह की आवाज मैंने सुनी है जैसे मुर्गी की आवाज होती है। वो पूछता है इसके ऊपर क्या है, किसी ने इस पर क्या किया है, तो कहा कि उसके कान में करकराता है जैसे मुर्गी करकराती है, फिर ये काहिन लोग उसमें 100 से ज्यादा झूठ मिला देते, एक हक बात में उसके साथ 100 बातें झूठी बातें मिलाते हैं, बयान करते हैं झूठी बातों को लोग भुला देते हैं, एक हक बात निकल गई उसकी वजह से उसको आलिमुल गैब मान लिया नऊज़ बिल्ला, और 100 बातें झूठ निकली तो कोई झूठा कहने वाला नहीं। कोई भी अंधेरे में तीर मारे तो कोई बात सही निकल सकती, उसका मतलब ही थोड़ी कि आलिमुल गैब हो। और जो शैतान के वास्ते से कोई चीज जान जाए उसको क्या वैल्यू देंगे, क्या इस्लाम ने सिखाया है कि शयातीन से ताल्लुक रखो, और अगर ये जान जाएंगे कि शयातीन से ताल्लुक रखने वाले शयातीन से अपना ताल्लुक कैसे कायम करते हैं तो कहेंगे कि इससे अच्छा तो काफिर है। क्योंकि हमारे उस्ताद ने जादूगरी और शोभदाबाजी के बारे में एक दौरे में बताया था कि कैसे कैसे वो शयातीन से ताल्लुक कायम करते हैं, बड़ी खतरनाक सूरत हाल, जनाबत की हालत में, नजासत की जगहों पर टॉयलेट में बैठ करके शैतानी अजकार तलासीम पढ़ते हैं। कोई साहेब अक्ल इंसान उसको नहीं करेगा, शैतान के मखसूस नाम होते हैं उनको, वो वहीं नंगे बैठ करके बैतुल खला में या नजासत की जगह में बैठ करके उनको सैकड़ों हजारों बार पढ़ते हैं तो कोई शैतान आता है और उसके बाद जो चाहते कराते। बहरहाल शुभा पैदा हुआ, उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लिया कि हक बात होती है, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जवाब दे दिया वो हक बात वो किसी शैतान से लिए है। अभी शैतान
शैतान से खबर लेने वाले के पीछे क्या जाना, उसकी क्या तारीफ करना। इस्लाम तो शैतान का खात्मा करता है, उनसे पनाह मांगने की तालीम देता है। बैतुल खला में भी जाओ तो वहां से भी खबीस जिनों जिन्नियों से अल्लाह की पनाह मांगो, और यहां शैतान को दोस्त बनाए हुए हैं। शुभ का जिक्र करके उसके बारे में इल्म हासिल कर लिया और उसको पहुंचा दिया। सही बुखारी में अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की रवायत से किस्सा आया है, अन्न अराबी अता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकाल, एक अराबी नबी, एक अराबी यानी अरब के देहाती आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो उन्होंने कहा कि उनकी बीवी ने काला लड़का जना है। वलदत इमराती गुलामन अस्वद, ये बीवी ने काला काले बच्चे को जन्म दिया है, वो शायद काले नहीं थे। वो इन्नी अंकर तू, और मैंने उसका इंकार कर दिया है, मैं अपना बच्चा नहीं मानता। रंग की वजह से अपने बच्चे के बारे में शुभ का शिकार, ये हमारा बच्चा नहीं, ये हमारे खानदान में काला कहां से आ गया, बड़ा शुभ और खतरनाक मसला। जिस घर में होगा बच्चे की मां क्या सो पाएगी, या उस औरत के खानदान वाले सुकून से रहेंगे, क्योंकि बच्चे का इंकार ये बड़ी तोहमत है, जिना की तोहमत। काले बच्चे को जन्म दिया और मैंने उसका इंकार कर दिया है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए पूछे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हल कमीन इबिल, क्या तुम्हारे पास कुछ ऊंट हैं। काले नम कहा कि हाँ ऊंट हैं। कहा फमा अलवानुहा, उनका रंग क्या है। काल हुम्र, कहा कि सुर्ख हैं, लाल रंग के हैं। कहा हल फीहा मिन औरख, क्या उसमें कोई खाकी रंग का है, मिट्टी के रंग का है। कहा कि इन नफीहा लवुरखन, कहा कि उसमें कई खाकी हैं, सुर्ख ऊंटों में कई खाकी रंग के हैं। कहा कि फिर वो अन्ना तराजाली के जाहा, ये दूसरे कलर वाले ऊंट कहां से आ गए सुर्ख में, लाल ऊंट है तो लाल ऊंट रहने चाहिए सब, ये खाकी रंग के ऊंट कहां से आ गए। कहा इरकुन नजहा, किसी रग ने उसको खींचा है, यानी शायद उनकी नस्ल में कोई खाकी रंग का रहा होगा, उसके असर से कुछ सुर्ख ऊंटों ऊंटनियों ने खाकी रंग के बच्चे जन्म दिए जो काले के करीब हैं। तो कहा अल्लाह इरकुन नजहा, शायद इस बच्चे को भी किसी रग ने खींचा होगा, इसके बाप दादा में कोई काला रहा होगा तो ये काला हुआ है। वलम युरखिस लहु फिल इंतफा मिन्हु, और उस बच्चे के इंकार की रुख्सत नहीं दी, रंग की बिना पर बच्चे के इंकार की इजाजत नहीं दी। बच्चा तुम्हारा है, रंग की बुनियाद पर इंकार नहीं कर सकते। एक ऊंटों में अगर सुर्ख ऊंटों में खाकी रंग का ऊंट आ सकता है क्योंकि उसके ऊपर की नस्ल में कोई खाकी रंग का था, तो इंसान में भी गोरों में काला बच्चा पैदा हो सकता है कि शायद उसके बाप दादा में कोई था। इस हदीस के पढ़ने के वक्त हमारे उस्ताद कुल्लतुल हदीस जाम इस्लामी मदीने में डॉक्टर अब्दुल अजीज बौमी ने किस्सा सुनाया था, मुझे याद है। कहा मदीने में एक आदमी के यहां ऐसे ही काला बच्चा पैदा हुआ, वो शक करता था कि उसका बच्चा नहीं लगता है, मगर खामोश सब्र करता था, शक के बावजूद सब्र करता। एक मुद्दत के बाद उस बच्चे के बाप अमेरिका में रहते थे तो वो आए, बच्चे के दादा अमेरिका में रहते थे, जब आने वाले थे तो ये बच्चा अपने बाप के साथ या बच्चा बच्चे का बाप अपने बच्चे को लेकर के एयरपोर्ट गया। जब बच्चे के दादा बाहर आए और बच्चे को देखा तो उनकी जबान से निकला हा कदा कान जद्दी, बच्चे के दादा ने कहा मेरे दादा ऐसे ही थे।
बच्चे के दादा ने कहा मेरे दादा ऐसे ही थे, शायद बच्चे के बाप ने अपने बाप के दादा को यानी अपने परदादा को नहीं देखा था, दादा ने तस्दीक की ये तो मेरे दादा जैसा है, दादा की याद आ गई और तस्दीक कर दी। ये सही औलाद है कि जना की औलाद है शुबा, ये बहुत खतरनाक मसला है। साहबी ने आकर के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया और दूसरों से उन्होंने नहीं पूछा कि किसी से भी पूछ लो, पड़ोसी से पूछ लो, फला से पूछ लो, आपस में हल कर लेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो तालीम दी जो सारी उम्मत के लिए तालीम है, जिसमें राहत है। आखिर में कुछ सहाबियात के किस्से भी सुना देता हूं। सहाबियात भी इस मनहज पर चलती थी, गरचे खवातीन थी, गरचे घरों में रहने वाली थी, मगर वो इस पर चलती थी। उनमें उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का किस्सा है, सही बुखारी में है। कहा जा अम्मी मिन रदा फस्ताअज़न अलैया फअबैतु अन आज़न लहू हत्ता याती रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फसअल्तुहु अन ज़ालिक फकाल इन्नहु अम्मुक फअज़नीला। कहा मेरे रजाई चचा आए, रजाई चचा यानी किसी खातून ने उन्होंने आशर जिल्लाना को दूध पिलाया था, उस खातून के देवर रजाई माँ के शौहर, रजाई बाप के भाई, रजाई चचा हुए आए और मेरे ऊपर इजाजत मांगी, अंदर आने की इजाजत मांगी, मैंने इनकार कर दिया। मैंने उनको इजाजत देने, अंदर आने की इजाजत देने से इनकार कर दिया, यहां तक के मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लूं, हत्ता असल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और मैंने उनसे इसके बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि बेशक वो तुम्हारे चचा, उनको इजाजत दो। आयशा ने कहा इन्नमा अर्दात निलमरा वलम युर्दैनिर रजुल, मुझे तो औरत ने दूध पिलाया है, मर्द ने दूध नहीं पिलाया है। ये रजाई चचा भी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा कहा इन्नहु अम्मुक फलयली जालेक, बेशक वो तुम्हारे चचा है, वो तुम्हारे ऊपर दाखिल हों, नहीं भी दोगी तो भी आ सकते हैं। कालत आयशा वज़ालिक बादमा दुरिब अलैना अलहिजाब, का ये हिजाब पर्दा फर्ज होने के बाद का किस्सा है। पर्दा फर्ज हो गया तो पर्दे का अहतमाम था और उन्होंने कहा कि यहरुम मिन रदाति मा यहरुम मिन अलविलादा, दूध पिलाने की वजह से वही हुरमत होती है जो विलादत की वजह से होती है। रजाई चचा हकीकी चचा, नसबी चचा हराम तो रजाई चचा भी हराम है, हुरमत है। चचा और भतीजी में पर्दा नहीं है और रिश्ता हराम है। जो एक रिश्ता अल्लाह ने कायम किया रहमी खानदानी रिश्ता, वो रहेगा। तो आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को शुभा हुआ कि इस ये आदमी अंदर आने की इजाजत मांग रहे, उनको तो मालूम है, लेकिन उनको शुभा हुआ कि इसका ये अजनबी है, अजनबियों के हुक्म में है या वाकई इसके इसके लिए इजाजत है। कहा जब तक इल्म हासिल नहीं कर, जब तक नहीं पूछती इजाजत नहीं देती, रहो बाहर। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो पूछा, इत्मीनान नहीं हुआ तो बहस भी किया कि औरत ने मुझे दूध पिलाया है और मर्द ने दूध नहीं पिलाया है, मगर औरत को शादी से पहले, औरत शादी से पहले दूध नहीं पिलाती है, शादी के बाद दूध पिलाती है तो मर्द का उसमें दखल है, ये बात याद रखें। औरत दूध पिलाती है शादी के बाद, उसमें मर्द का दखल है, घर से मर्द दूध नहीं पिलाता। जब आयशा को समझ में आ गया तो मसला हल हो गया, मगर आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने शुभे की बिना पर इजाजत नहीं दिया। इत्मीनान कर लिया, इल्म हासिल कर लिया तो वो जान गई, फिर खुद ही वो सिखाने वाली बन गए। ये उम्मे आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का शुभे के वक्त पूछने का मनहज है, पूछ करके सीख करके इल्म हासिल करना, उसके बाद मसले को हल कर लेना। सही बुखारी में अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत से अब्दुल्लाह मसूद की बीवी ज़ैनब का किस्सा आया है। अबू सईद खुदरी ने कहा खर्ज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी अदहा औ फित्र इलल मुसल्ला ثم انصرف
فوعد الناس وامرهم بالصدقه فقال ايها الناس تصدقوا فمر على النساء فقال يا معشر النساء تصدقنا فاني رايتكن اكثر اهل النار فقلنا وبما ذلك يا رسول الله قال تكثرن اللان وتكفرن الاشير ما رايت من ناقصات عقل ودين اذهب للب الرجل هذه من اذا كنا يا معشر النساء الى اخر القصه نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید الاضحیٰ یا عید الفطر میں مصلی عیدگاہ گئے پھر صلاح سے فارغ ہوئے تو لوگوں کو واز کہا اور ان کو صدقے کا حکم دیا کہا اے لوگوں صدقہ کرو پھر عورتوں کے پاس گئے ان کو کہا اے خواتین کی جماعت تم لوگ صدقہ کرو کیونکہ میں نے تم لوگوں کے بارے میں دیکھا ہے کہ تم لوگ جہنمیوں کی اکثریت ہو زیادہ ہو تم عورتوں نے پوچھا کس وجہ سے اللہ کے رسول گناہ تو جانے کس گناہ میں جہنم میں زیادہ جائیں کہا تم لوگ لان تان بہت کرتی ہو اور شوہروں کی ناشکری کرتی ہو اور میں نے ماں رہ تم انا کے ساتھ عقل و دین میں نے عقل میں کم اور دین میں کم ناقص العقل اور ناقص الدین کو نہیں دیکھا جو چالاک آدمی کی عقل کو زیادہ لے جانے والی ہو تم میں سے کوئی تم عورتیں عقل میں بھی کم ہو دین میں بھی کم ہو پھر بھی اپنے سے چالاک آدمی کی عقل کو لے کے چلی جاتی ہو وہ بیچارہ پھنس جاتا ہے کون شوہر اپنی بیوی سے جیتتا ہے گرچہ گھر کا حاکم ہے ماں رہے تم انا کے ساتھ عقل و دین اذبل رجل لادم میں نے ہدا کن یا معاشر النساء ثم انصرف فصار الى منزله فجاءت زینب امرأة ابن مسعود تستأذن علیہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہوئے اپنے گھر والوں کے پاس گئے تو عبداللہ مسعود کی بیوی زینب آئی اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اجازت مانگنے لگی کہا گیا اللہ کے رسول یہ زینب ہے ہادی زینب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایو زیانب کون سی زینب زینب کی جمع زیانب کون سی زینب اور بھی زینب تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیب نہیں جانتے تھے اس لیے پوچھا کون سی زینب کہا گیا کہ امرأة ابن مسعود عبداللہ مسعود کی بیوی کہا نام اذن الہا ہاں اس کو اجازت دے دو آنے دو وہ آئیں اور پوچھا اللہ کے رسول انک امرت الیوم بالصدقہ وکان عندی حلی لی فاردت ان اتصدق به فزعم ابن مسعود انه ولده احق من تصدقت به عليهم کہا آپ نے آج صدقے کا حکم دیا یعنی خطبہ عید میں صدقے کا حکم دیا ہے اور میرے پاس میرے کچھ زیور ہیں زیورات ہیں میں نے چاہا کہ ان کو صدقہ کر دوں آج صدقے کا خاص دن ہے مگر ابن مسعود نے کہا کہ وہ اور ان کے بچے ان لوگوں میں زیادہ حقدار ہیں جن پر میں صدقہ کروں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صدق ابن مسعود زوجو کے وولدو کے احق من تصدقت بھی آلے ابن مسعود نے سچ کہا تمہارے شوہر یعنی ابن مسعود اور تمہاری اولاد تمہارے بچے ان لوگوں میں زیادہ حقدار ہیں جن کے اوپر تم صدقہ کرو عبداللہ ابن مسعود غریب آدمی تھے مہاجرین میں سے تھے مہاجرین کی حالت معلوم ہے غریب مسکین تھے انہوں نے کہا بیوی کے بارے میں جانا کہ ابھی صدقہ کرنا چاہتی تو بتا دیا کہ میں اور میرے بچے یہ اس صدقے کے زیادہ حقدار ہیں جو تم کرنے جا رہی ہو لیکن نقطے کی بات یہ ہے کہ عبداللہ مسعود علم والے اب یہاں ان کی بیوی زینب کو شبہ ہو گیا کہ کیا اپنا صدقہ اپنے شوہر اور اپنی اولاد کو دے سکتے ہیں ایک ماں اپنے بچے کو اپنا صدقہ کھلا سکتی ہے ایک بیوی اپنے شوہر کو اپنا صدقہ کھلا سکتی ہے شبہ ہو گیا عبداللہ مسعود علماء میں سے ہیں مگر شبہ کے وقت چھوٹے عالم نہیں چلتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی اور اپنے شوہر
जिनका जवाब सही था, जिनकी बात सही थी, जो इल्म वाले थे उनकी भी बात बयान की और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फतवा लिया। सुबह के वक्त सबसे बड़े इल्म वाले, सबसे ज्यादा इल्म वाले के पास उन्होंने इस जिस मनहज पर अमल किया वो मनहज हमारे लिए मनहज है। सुबह के वक्त ज्यादा इल्म वाले के पास जाना और सुबह के बारे में सही यकीनी मुदल्लल इल्म हासिल करना। और इस हदीस से मालूम होता है कि अगर शौहर गरीब है, शौहर के ऊपर ही बीवी का नफका खर्चा है और बच्चों का खर्चा भी उसी के जिम्मे है। अगर उसकी बीवी, गरीब मर्द की बीवी सदका करती है, जकात देती है, तो वो किसी भी हकदार को दे सकती है, मगर उसके घर के अंदर उसका जो गरीब शौहर है, जो सदके या जकात का हकदार है, वो अपने लिए और अपने बच्चों के हक में वो इस सदके को ले सकता है। और औरत के लिए ज्यादा सवाब यह है कि अपने शौहर को दे दे, लेकिन शौहर ये नहीं, बीवी के साथ नहीं कर सकता, क्योंकि शौहर पर, बीवी पर शौहर का खर्चा वाजिब नहीं है, बच्चों का खर्चा वाजिब नहीं है, जो करे तो एहसान है, लेकिन शौहर पर बीवी का खर्चा वाजिब है, बाप पर बच्चों का खर्चा वाजिब है। वो अपना सदका, अपनी जकात बीवी को नहीं देगा, वो बाहर जाएगा, अपना दूसरा माल खिलाएगा उनको। मैं तंबीह के तौर पर ये कह रहा हूं। बहरहाल अब्दुल मसूद की बीवी जैनब ने अब्दुल मसूद की बात पर इक्तफा नहीं किया, झुटलाया भी नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुजू करके सही इल्म हासिल किया और हकीकी इल्म हासिल किया। मेरा वक्त 8 बजे तक है इंशाल्लाह। सही मुस्लिम में जाबिर बिन अब्दुल्ला की रिवायत से उनकी खाला का किस्सा आया है। कहा तुल्लकत खालती वो अरादत अन तजुद्द नखलहा फजजरहा रजुलुन अन तखरुज फातत النبي صلى الله عليه وسلم فقال بلا فجد نخلك فإنك عسى أن تتصدقي أو تفعلي معروفا। जाबिर बिन अब्दुल्ला ने कहा कि मेरी खाला को तलाक हो गई और उन्होंने अपने अपने खजूरों के दरख्त को काटने का इरादा किया, यानी उसके लिए गई, बाग में जा रही थी ताकि खजूरें काट के लाएं। एक आदमी ने उनको बाहर निकलने पर डांट दिया, इद्दत में है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्यों नहीं जाओ, अपने खजूरों के दरख्त को काटो यानी खजूरें निकालो, उम्मीद है कि तुम सदका करोगी या कुछ भला काम करोगी। वो निकली, दूसरे ने टोक दिया, सुबह हो गया कि बाहर निकलना है कि नहीं निकलना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया निकल सकती है। मुतल्लका औरत अपनी इद्दत में अपने काम से जाए, इस काम से बाहर जाएगी, जाके करेगी, अपनी खेती करे, जाए अपनी खजूरें तोड़ के काट के लेके आए। आखिरी किस्सा सही बुखारी में आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की रिवायत से फातिमा बिन्त अबी हुबैश का किस्सा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, कहा अल्लाह के रसूल इन्नी मरातुन उस्तहादो फला अथुर अफादा उस्सला। अल्लाह के रसूल मैं इस्तहाजे वाली औरत हूँ, इस्तहाजा बीमारी है जिसमें औरत को माहवारी के अलावा भी खून आता रहता है और बीमार रहती, कमजोर हो जाती है, वो बड़ी परेशान कुन बीमारी है, पता नहीं चलता ये माहवारी का खून है कि इस्तहाजे का है, बीमारी का है, परेशान कमी औरतें पहचानती है। बेशक मैं ऐसी खातून हूं जो जिसको इस्तहाजे की तकलीफ है, मैं पाक नहीं रहती हूं, क्या मैं सलात छोड़ दूं? पूछ रही हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन्नमा ज़ालिक इर्क वली से बेहद फई दाकबलत हाइद तक फदाई सलाह वही दाद बेद फक्सली अंकिदम वसली। कहा कि ये रग की, ये रग है, ये रग से आने वाला खून है, माहवारी का खून नहीं है, ये हैज नहीं है, जब तुम्हारा हैज आए तो सलात छोड़ दो। हर खून पर सलात नहीं छोड़ो, जब तुम्हारा हैज आए जिसका वक्त मालूम है इतने दिन से इतने दिन तक, घर से पूरे महीने खून आता रहे, लेकिन
अय्याम हैज जो है, जब वो हैज का वक्त आए तो सलात छोड़ो, जब चला जाए तो अपने से खून को धुल लो, गुस्ल कर लो और सलात अदा करो। अपनी खून की परेशानी देकर फातिमा बिन्त अबी हुवैश को सुबह हुआ सलात पढ़े कि ना पढ़े, ये परेशानी का आलम है। कितनी औरतें इसमें परेशान रहती है, मगर उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुजू किया औरत होकर के, खुद पूछा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इस बारे में इल्म हासिल किया, पता चला कि कितना भी खून आए हैज के अलावा, कितना भी खून आए नहीं छोड़ सकते, हैज अय्याम हैज में सलात ममनू, उसके अलावा सलात पढ़नी है चाहे जितनी भी तकलीफ हो, ताकत नहीं तो बैठ के पढ़ो, लेट के पढ़ो, जैसी ताकत हो। खुलासा ये कि सहाबा और सहाबियात का मनज सुबह के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ रुजू करना, जिसमें उम्मत के लिए इस बात की तालीम है कि शुभों को यूं ही नहीं छोड़ो, शुभों पर तवज्जो दो, जब तक इल्म नहीं है तब तक एहतियात का रास्ता अपनाओ, और शुभ के बारे में इल्म हासिल करो, और उससे इल्म हासिल करो जो सबसे बड़ा आलिम या ज्यादा इल्म वाला है, हर किसी से नहीं पूछ लो। ये ऐसी चीज नहीं है कि किसी से भी काम चला लो, ज्यादा इल्म वाले से पूछो, क्योंकि सुबह के वक्त साहबे कराम साहबियात नबी सासम की तरफ रुजू करते थे, और अबू बकर उमर उस्मान अली अबू हरेरा अनस सब थे, उनसे पूछ के नहीं काम चलाते थे। वक्त होता तो मैं बहुत सारी चीजें नकल करता, मुख्तसर में इशारा कर देता हूं, अल्लाह ने कुरान में कितनी बार कहा ये सलूनक अनिल महीद, ये सलून का अनिल यतामा, लोग आपसे हैज के बारे में पूछते, लोग आपसे यतीमों के बारे में पूछते, क्यों अल्लाह ने कहा? ये नहीं कहा ये सलूना अबू बकर, ये सलूना उमर, ये सलूना उस्मान, अबू बकर से लोग पूछते हैं, उमर से पूछते हैं, आपसे पूछते हैं। अल्लाह ने इसमें मनहज बयान किया हमारे लिए, उम्मत के लिए, कि सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने वाले थे, अबू बकर उमर थे साथ में थे, शुरू से इल्म हासिल कर रहे थे, कम से कम अबू बकर तो थे जो अव्वल अमर में ही इस्लाम लाए थे, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते थे। लिहाजा शुभात में खास तौर से और तमाम मसाइल में उमूमन जहां तक मुमकिन हो सके बड़े से बड़े आलिम से इल्म हासिल करें, खुसूसन शुभात में जिनमें बारीकी है, जिनमें गलती का खतरा ज्यादा है, और किसी से भी पूछने वाले न बने अगर वाकई दीन की अजमत को जानते हैं, अगर इल्म दीन को इल्म वही समझते हैं, तो जिसके पास वही का इल्म है उससे पूछें। कोई भी माइक संभाल ले और कोई भी चैनल बना ले और कोई भी मिल जाए तो उससे पूछने वाले न बने, ये सहाबा का मनहज नहीं है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें सहाबा के मनहज पर, हक मनहज पर अल्लाह उसके रसूल की इताअत करने की तौफीक दे, कुरान सुन्नत की इत्तबा करने की तौफीक दे, हमें गलत मनहजों से बचाए, हमें गुमराह करने वाले मनहजों से बचाए, तमाम मसाइल में खुसूसन शुभात में हमको सही इल्म हासिल करने, सही अमल करने की तौफीक बख्शे, हमें इल्म अमल की गलतियों से बचाए। अल्लाह ताला सारी उम्मत की हिफाजत करे, अल्लाह ताला हमारी और आपकी मग़फ़रत फरमाए, आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।